एवरीवन, ये बोलेरो VS का इंजन टाइमिंग है, हम आपको दिखाएंगे। ये कैम साहब, ये पोजीशन, ये बड़ा वाला कट हम अंदर रखेंगे और ये छोटे कैम का ये बड़ा वाला कट हम इधर रखेंगे। और ये कैम का टाइमिंग होगा, हम क्रैंक का टाइमिंग का भी दिखाएंगे। इधर आओ, जो ये पोजीशन है इसके अंदर जो कट आता है, इसके अंदर एक कट आता है क्रैंक का, तो ये क्रैंक के अंदर हम ये डालते हैं और इसको लॉक करेंगे। फिर इसके आगे हम ये चेन लगाएंगे और टाइमिंग इसका सही से होगा।